गुड मॉर्निंग डियर ऑल। आज सुबह की शुरुआत खूबसूरत सी प्रकृति के साथ। हर दिन वरदानी, हर कहानी बहुत ही खूबसूरत हो जाती है, विशेष रूप से जब परमात्मा का साथ, प्रकृति का हर एक रूप मन को छूता है। देखिए ना, सब कुछ कितना सुंदर। एक कहते हैं ना, कुदरत अपनी सुंदरता से, अपनी हर बात से बहुत कुछ सिखाती हुई, समझाती हुई। और आज ये जो सुबह का समय है, ऋषिकेश, उत्तराखंड देवभूमि, और उसमें भी ऋषिकेश योग भूमि। जिस स्थान की, जिस वायुमंडल की ये स्थिति है, वो योग युक्त है, तो उसकी हर अवस्था का प्रभाव हम पर पड़ता ही है। और बहुत ही अनुभव और महसूसता से ये बात कह भी सकती हूँ कि यहाँ आने के बाद मन हल्का और शुक्राना से भरा हुआ है। तो आज के योगाभ्यास को आरंभ करेंगे बहुत ही योगिक स्थिति में। धीरे से सामने बहुत सुंदर दृश्य होने पर भी कुछ क्षणों के लिए आंखें बंद करेंगे और बंद आंखों से स्वयं को भी देखेंगे और इस पूरी प्रकृति के सौंदर्य को। धीरे धीरे मुस्कुराते हुए, आभार प्रदर्शन करते हुए प्रकृति से जुड़ेंगे, मदर नेचर से आभार प्रदर्शन करेंगे और अपने इस 5 तत्वों के शरीर के लिए योगाभ्यास करेंगे। सबसे पहले दोनों हाथ आगे ले लेंगे और धीरे धीरे इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल, इनहेल, exhale, inhale, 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 exhale। हर योगाभ्यास क्रिया के बाद मन में जो भी बात हो, शरीर में आए परिवर्तन से जुड़ी हो, मुट्ठियाँ बंद कर लेंगे और धीरे धीरे इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल। बहुत ही धीमी गति से शांत मन की स्थिति हो और बहुत कोमलता से शरीर का शुक्राना करते हुए हर अंग के साथ जुड़ेंगे। कंधों के लिए इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल, inhale, exhale, inhale, exhale, up, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale। दोनों हाथों को inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale। किसी भी बात का ज्ञान हो तो उसको बांट लेना चाहिए। उससे क्या होता है कि दुआएं कमाने का सबसे सहज ये एक
माध्यम है, क्योंकि अभी ये योगाभ्यास जो मैं सालों से करती आ रही हूँ, लेकिन बहुत हलचल में तीव्रता से करती थी, लेकिन उसको किस तरह बहुत ही सहजता से, धीमी गति से, सजग होकर करना है, ये बात मेरी योगा थेरेपिस्ट कहें दिव्या ने कुछ दिन पहले ही सिखाई। लेकिन आज मैं जब ऋषिकेश में आकर इसका अभ्यास कर रही हूँ, जितना भी कर पा रही हूँ, तो दुआओं में वो भी मेरे साथ है, शुक्राना का भाव भी है। तो ये हर जज्बात ये एहसास दिलाता है कि जो भी हमें आता है, जो भी सही है, जो एक सकारात्मक परिवर्तन कर सकता है सभी के जीवन में, वो हमें जरूर बांटना चाहिए। हर योगाभ्यास अगर श्वासों को ध्यान में रखकर किया जाता है तो उसका प्रभाव सही रीति पड़ता है। अब हम अपने गर्दन के लिए एक्सरसाइज करेंगे। बिल्कुल सामान्य सहजता से बैठेंगे, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए। इनहेल, एक्सेल, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale। कान छू जाए, गर्दन कि हम बिल्कुल एक साइड गिरा रहे हैं, हमारे जो कंधे हैं वो स्थिर रहने चाहिए। और इसके बाद हम जब घुमाएंगे, इनहेल, एक्सेल, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, बिल्कुल सहजता से इसमें आंखें खोलकर रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। अपनी बॉडी से उसकी लैंग्वेज को भी सुनना है। कुछ समय का विश्राम। और अब एक जो हमारा हाथ है उसको हम रखते हुए एक हाथ से ऐसे ही inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale। अब हम दोनों पैरों को आगे खोल लेंगे। बहुत ही खूबसूरत सा ये जो समा है, स्थान है, देखिए कितनी सुंदर है प्रकृति। हर चीज़ फुल ऑफ ब्लेसिंग। और गंगा, माँ गंगा, सिर्फ गंगा कहो तो एक अधूरापन, जैसे शालीनता नहीं है। तो जैसे माँ कहकर संबोधन किया तो वो पालना, वो प्यारा सा एक संबंध भी महसूस होने लगा। कितनी खूबसूरत है ना हर बात। अब धीरे धीरे हम दोनों अपने पैरों को आगे की तरफ खोल लेंगे और दोनों हाथों को रखेंगे धीरे से। अपनी श्वासों को सामान्य 3 बार लंबी, गहरी और धीमी गति से श्वास लेंगे। पैरों के ठीक है।
इन्हेल अपनी तरफ खींचते हुए, एक्सहेल। इन्हेल करेंगे तो ये नाक थोड़ी सी ऊँचे आएंगे। कोशिश करेंगे आगे की उंगलियों को भी आगे पीछे करने के लिए। कई बार हम शरीर के कई जो हिस्से हैं, अंग हैं, उनका प्रयोग नहीं करते। तो अगर हम सजग होकर प्रतिदिन कुछ समय अपने शरीर के साथ जुड़कर हर अंग के लिए सजगता से कुछ करेंगे तो मानो हम शरीर के भी सहयोगी बन रहे हैं। शरीर तो हमारा सहयोगी है ही ना। तो योग क्या है? यही तो कनेक्शन है स्वयं से, चाहे वो शारीरिक रूप में हो, मानसिक रूप में हो या आत्मिक भाव में हो, सबसे जुड़कर है ना। तो ये जो जुड़ाव है ना, ये बहुत सुंदर है। अब बॉडी लेंगे, इसको रोटेट करेंगे, सर्कल बनाएंगे, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। अब क्या करेंगे? देखो, यहाँ से इंटरलॉक करेंगे, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल। इसी तरह इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल। इसको 10-10 बार करना है। ठीक है, आराम से करना। अब हम वक्रासन कर रहे हैं, इसमें पैर फोल्ड करके है धीरे से नीचे। हम धीरे से इधर लेट जाएंगे। साइड पर अब देखो, हम करेंगे ब्रेक। कभी भी उठना है तो यहाँ पे पकड़िए, हाथ आके इसकी सपोर्ट से इस तरह से। अब हम लेट कर करेंगे, पीठ के बल, भुजंगासन। धीरे धीरे दोनों हाथ छाती के पास, दोनों पैर मिले हुए। इनहेल, फिर से धीरे धीरे हम बैठ जाएंगे। वज्रासन जो सबसे अच्छा है,
एक यही एक आसन है जो हम खाने के बाद भी कर सकते हैं। अब हमने जितने भी योगाभ्यास किए सुबह के समय, तो अब मन में जो अच्छे भाव आए, संकल्प आए, सभी विश्व की हर एक आत्मा के लिए, सभी अपनों के लिए, सभी तो अपने हैं, उनके लिए भी हम शुभ भावना पूरे ब्रह्मांड में, वायुमंडल में, ये जो गंगा नदी की लहरें हैं इनके साथ प्रवाहित करते हैं और सभी के लिए दिल से प्रार्थना करते हैं। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्ति शान्ति शान्ति। धीरे से दोनों हाथों को आपस में रगड़ेंगे, करेंगे, चाहे उसका जो घर्षण है, गर्माहट है, उसे महसूस करते हुए शरीर के हर भाग पर लगाते हुए और विशेष रूप से अगर कहीं दर्द लगाते हुए शुभ भावों से आँखों के पास लाएंगे। धीरे धीरे मुस्कुराते हुए हाथ की रेखाओं को देखेंगे, अपने भाग्य की सराहना करेंगे। सभी के लिए मंगल कामना, शुक्राना। ओम अपने आप में एक ऐसा महामंत्र है जो पूरे ब्रह्मांड में अपने गुंजन से सुख, शांति, संपन्नता और अध्यात्म कर लाता है। तो उसको करेंगे। कुछ क्षणों के लिए महसूस करेंगे ओम के गुंजन से शरीर में, मन में जो भी सकारात्मक ऊर्जा, उसको महसूस करते हुए धीरे से आंखें खोलेंगे। एक बार दोनों तरफ देखते होंगे।